आज मम्मी घर पे थी नहीं और भाई को भूख लग जाता है। मैं किचन में जाकर देखती हूँ तो मुझे कुछ मिलता नहीं बनाने के लिए। तो मैं भाई से चिकन मंगाती हूँ। चिकन को देखकर भाई एकदम खुश हो जाता है। फिर वो बोलता है अप्पी जल्दी से बना दो, मेरे पेट में चूहे कूद रहे हैं। फिर मैं जल्दी जल्दी चिकन बनाने लगती हूँ। उधर भाई का भूख से बुरा हाल था। भाई बार बार किचन में आके बोलता है बस देख रहा हूँ बना या नहीं। मैं बोली 5 मिनट और। भाई बोलता है ये 5 मिनट मुझे 50 मिनट लग रहे हैं। जैसे ही चिकन रेडी हुआ भाई ने पहला बाइट लिया और बोला लाजवाब बने हैं। दादी बोलती है बस अब रोज तू ही बनाया कर।